सिरोही जिले में लगातार बारिश का मानसून मेहरबान है। पिछले दिनों से मूसलाधार बारिश के चलते जिले के अधिकांश बांध लबालब भरने से ओवरफ्लो हो गए हैं। इधर बारिश के चलते बांधों में पानी की आवक लगातार बढ़ती ही जा रही है, जिसके चलते जिले के शिवगंज, पिंडवाड़ा, स्वरूपगंज, आबू रोड व रेवदर क्षेत्र के नदी उफान पर चल रहे हैं। प्रदेश के एकमात्र हिल स्टेशन माउंट आबू में भी तेज बारिश के चलते माउंट के झरने पूरे वेग के साथ बह रहे हैं। साथ ही बादलों का बसेरा पहाड़ों पर होने के साथ पर्यटक भी जमकर बारिश में आनंद लेते नजर आ रहे हैं। सिरोही से विक्रम रावल की रिपोर्ट। पाली जिले के नवपद स्थापित अतिरिक्त जिला कलेक्टर डॉक्टर बजरंग सिंह ने आज बुधवार को कलेक्टर कार्यालय में निवर्तमान एडीएम डॉक्टर राजेश गोयल से अतिरिक्त जिला